हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल TS24 में। दोस्तों आज हम रिपेयर करने वाले हैं बोट रॉकर्स 103 प्रो नेक बैंड। दोस्तों इस वीडियो में मैं इसको रिपेयर करके तो आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और कैसे उसको रिपेयर करना है। उसके बावजूद इस नेक बैंड में आने वाली सभी प्रकार की समस्याओं के बारे में बता दूंगा, ताकि आपके नेक बैंड में जो प्रॉब्लम आई हो आप इसको देख के वो प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर ले। अगर वो प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही इस वीडियो में, मैं वो नहीं बता पा रहा हूँ जो आपके नेक बैंड में प्रॉब्लम आई है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी है, वहां पर जाके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं उस पर भी एक वीडियो बाद में बना दूंगा या फिर आपको सजेस्ट कर दूंगा कैसे रिपेयर करना है उसके बारे में। तो दोस्तों पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए, क्योंकि वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होगा। इसमें लॉन्ग वीडियो है तो मैं ज्यादा से ज्यादा बताने का आपको प्रयास करूंगा, ताकि आप भी रिपेयर कर पाए घर पे बहुत इजीली, आपको परेशान ना होना पड़े। देखिए इसमें क्या समस्या है कि सबसे पहली बात तो ये ऑन नहीं हो रहा, और दूसरी बात क्या है कि कस्टमर का कहना है कि ये ऑन से पहले इसमें लेफ्ट साइड में साउंड भी नहीं आ रहा था। तो सबसे पहले ये ऑन नहीं हो रहा, तो हम यहां से इसको ओपन करेंगे। देखिए सबसे पहले हम नजदीक से देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जैसे यहाँ पर टेप लगा हुआ है, यहाँ टेप लगा हुआ है, यहाँ पे टेप लगा है, नहीं लगा है, जिसकी वजह से ये ऑन नहीं हो रहा। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि ये जो स्विच है ये इधर उधर, ये देख सकते होंगे, यहाँ पे निकल जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है कि ये यहाँ पे ये बटन टच नहीं होती, जिसकी वजह से ये ऑन नहीं होता। तो हमें करना कुछ ज्यादा नहीं होता। मैं देखिए आपको कुछ नहीं करना है। आप क्या कीजिए, यहाँ पर इसको हल्का सा इस टाइप से साफ कर दीजिए। बहुत ज्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा कीजिएगा, बहुत ज्यादा कर देंगे तो ये खराब हो जाएगा। इस स्विच को यहाँ पे आप इस तरीके से रख दीजिए। दोस्तों ये काम होता बहुत बारीक है, ये करना बहुत टफ होता है। और दोस्तों ये देख सकते होंगे मैंने सही से इसको फिक्स कर दिया। फिर आप उसके बाद हल्का सा टेप लीजिए। टेप लेने के बाद में आप इस टाइप से इसको चिपका दीजिए। चिपकाने के बाद में आप एक कटर की मदद से इसमें लगा हुआ ये एक्स्ट्रा टेप आप निकाल के फेंक दीजिए, क्योंकि उसका कोई मतलब नहीं। और सही से इसको मतलब उसमें लगा दीजिए, ताकि ये हिलने झुलने ना पाए, हिलने झुलने ना पाए। और दूसरी बात आपको ध्यान से यहाँ पर देखना होगा कि कोई वायर टूटा तो नहीं है। देख सकते होंगे यहाँ पे हमारा कोई भी वायर टूटा हुआ नहीं है, और इस तरफ भी टूटा वायर कोई भी नहीं है। पर दोस्तों आपको एक चीज ध्यान देना होगा कि अगर आपका मदरबोर्ड, मतलब क्या होता है कि कभी कभी दोस्तों क्या होता है कि ये अचानक से बंद हो जाए, या पानी में गिर जाए, या पानी में ना गिरे, या बारिश में भीग जाए, या फिर पसीना लगने की वजह से भी कभी कभी क्या होता है कि इस मदरबोर्ड पे कार्बन लग जाता है। तो आपको क्या करना है, पेट्रोल लीजिए 2-4 बूंद, इसको ब्रश से साफ कर दीजिए, पूरी प्लेट को धूप में रख दीजिए, तब यूज कीजिए। क्योंकि कभी कभी पानी की वजह से ये प्रॉब्लम आती है, और ये प्रॉब्लम कभी कभी इसकी जो चार्जिंग पिन है इसमें भी आ जाती है। यहाँ पर पसीना या फिर वाटर लगने की वजह से यहाँ पर कार्बन लग जाता है। तो आप पेट्रोल की मदद से यहाँ पर भी इसको साफ कर सकते हैं, अगर आपके पास पेट्रोल हो तो। इस समय मेरे इसमें कुछ नहीं खराब है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ। तो आप इस पिन को भी साफ कर लीजिए सही से। और जब यहाँ पे सब कुछ ओके हो जाए, क्योंकि हमारे यहाँ पे सब ओके है, क्योंकि मैंने हमारा जो लेफ्ट साइड में कस्टमर का कहना था कि साउंड नहीं आ रहा। जो साउंड ना आए तो आप लेफ्ट साइड इस तरीके से ओपन कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वायर्स तो यहाँ पर भी कोई निकले नहीं है। तो वायर्स नहीं निकले हैं तो हम यहाँ पर अब उसके बाद स्पीकर में डायरेक्ट देखेंगे कि यहाँ से कोई वायर्स तो नहीं निकला हुआ है। ये देख सकते होंगे दोस्तों, यहाँ पर भी कोई वायर नहीं निकला हुआ है। इस टाइप से एक ईयरफोन का वायर लेना है। ईयरफोन के वायर को लेने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से डिसोल्ड कर लीजिए। ये सोल्डरिंग की मदद से यहाँ पे डिसोल्ड कर लीजिए, और यहाँ से भी वायर्स को डिसोल्ड ही कर लीजिए। फिर दोस्तों ये जो आपने वायर लिया था उसके वायर्स को आप सोल्ड कर दीजिए इस पे, स्पीकर्स पे सोल्ड कर दीजिए। कोई भी वायर किसी भी तरफ सोल्ड कर दीजिए, कोई मैटर नहीं करता, क्योंकि इसमें प्लस माइनस नहीं होता कुछ भी। ये वाले वायर्स एक एक इनमें सोल्ड कर दीजिए यहाँ पे।
दोस्तों मैं कान में लगा के चेक करने वाला हूं, और जैसा कि दोस्तों मैंने कान में लगा के इसको चेक किया तो इसमें दोस्तों प्रॉपर साउंड आ रहा। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि ये वाला वायर हमारा सही है, ये ब्लैक वाला वायर खराब है। ये दोस्तों कहीं पे शॉर्ट हो गया है, यहीं पे कहीं पे शॉर्ट हो गया। ये शॉर्टिंग कैसे आती है? जब दोस्तों क्या होता है कि कहीं से ये खींच जाता है, कभी मतलब किसी ने खींच लिया, या कैसे भी ये जब यहाँ पे खिंचाव पाता है इस जगह पे, तो ये जो इसके अंदर ये लाइन गई है ये कहीं पे शॉर्ट हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ से सप्लाई स्पीकर तक नहीं पहुंच पाती है, जिसकी वजह से ये खराब हो जाता है। तो आपको क्या करना है, ये रिप्लेस करना होता है। इसको रिप्लेस करने का तरीका यही होता है कि आपको ये निकाल के फेंक देना होता है, उसकी जगह पे आप दूसरा कोई लगा लीजिए वायर। ये देखिए, हम इस वायर को निकाल के फेंक देंगे। इसमें मैं ये पतली वाली पट्टी फिक्स करने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपके पास ब्लैक कलर की हो तो ब्लैक कीजिएगा, मेरे पास ब्लैक नहीं इसलिए व्हाइट कर रहा हूँ। अगर आपके पास गोल ब्लैक है तो वही फिक्स कीजिए, ये मत करिएगा। इसकी पहले सही से आप नाप कर लीजिए लास्ट तक, और जितना नाप हो उतना। तो दोस्तों इस टाइप से आप लगा के इसको छोड़ दीजिएगा, और देख सकते होंगे वायर बहुत अच्छे से रिप्लेस हो गई। बस ये व्हाइट है, अगर ब्लैक होती तो बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों ये प्रॉपर अब वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा रिपेयरिंग करना पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।